इसको काट के कड़ा बना लेती हूँ, शादी में पहन के जाऊंगी। वाह ये देख केस अच्छा काट हुआ है लग रहा है। वाह कितना अच्छा है। तेरी औकात नहीं है खरीदने की। बुढ़ी जी पागल है क्या? ये पहन के आएंगी, तेरे लिए अच्छा से बनाता हूँ। चलो लकड़ी ले लेता हूँ, अब इसको नाप के काट लेता हूँ। ये तोड़ तोड़ के थोड़ा सा, हाँ अब सही लग रहा है, और काट लेता हूँ। अब इसको स्केच से ड्रॉ कर लेता हूँ। हाँ अब इसको काट देता हूँ, इसको तोड़ता हूँ, और ड्रैगन टाइप में शेप बना देता हूँ। अब इसको थोड़ा थोड़ा छोटा करके, हाँ अब अच्छा लग रहा है। अब इसको लकड़ी से काट देता हूँ, अब छोटे छोटे पीस करके डब्बा बना देता हूँ इसका। अब अच्छा लग रहा है। वाह दोस्तों, आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। ले बुढ़िया इसको देख। इसको खोल के देखती हूँ। वाह कितना अच्छा लग रहा है, इसको शादी में पहन के आऊंगी, सबको अपनी औकात बताऊंगी।